अचार ना बहुत ही बढ़िया लगता है। अच्छा, बाजार में ना आपको इस रंग की भी मिर्च मिलेंगी, तो इसका आप अचार तो बना सकते हो, पर ज्यादा दिन नहीं चलता इसका अचार। इससे बना हुआ अचार ज्यादा दिन भी चल जाता है, खराब नहीं होता। तो बढ़िया अचार बनाने के लिए हमेशा गहरे हरे रंग की हरी मिर्च लें। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने हरी मिर्च को 2 से 3 बार धो लिया, धो करके बिल्कुल बढ़िया से कपड़े से पोंछ लिया। पोंछने के बाद थोड़ी देर मैंने पंखे में रख दिया, तो ये बिल्कुल सूख गई हैं। सबसे जरूरी पॉइंट बढ़िया अचार बनाने के लिए, बिल्कुल भी हरी मिर्च में पानी नहीं होना चाहिए। ऊपर से बिल्कुल गीली ना हो, एकदम सूख जाए। मॉइस्चर रहेगा तो अचार खराब होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। तो इस तरह से तैयार करने के बाद हरी मिर्च, ये जो आप डंठल देख रहे हैं ना, इसे हमें हटा देना है। डंठल को हटाना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो हरी मिर्च